हे गाइस व्हाट्सअप, होप यू गाइस आर डूइंग वेल। तो आज जो मैं बताना चाहता हूँ हमारे चैनल का इंट्रोडक्शन। तो ये जो हमारा चैनल है डॉगी स्टाइल, ये रहने वाला है हमारे कुत्तों के लिए। तो मेरे पास है लेडी रॉटवाइलर और इसका नाम हमने रखा है लाइका। लाइका, लाइका हेलो, लाइका हेलो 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 हेलो। ये देखो, अभी ये 2 मंथ्स की है और मैं इसको धीरे धीरे सिखा रहा हूँ, ट्रीट देता हूँ और सो दैट कि ये जल्दी से सीख जाए और हमारी बातें मानना स्टार्ट कर दे। काटती है, ये काटती है, मार पड़ेगी देखो। ठीक है, तो अब जैसा भी रहेगा, तो अगर आप चाहते हैं कि आप इसको बड़ा होता हुआ देखें और इसके लाइफस्टाइल कैसा है वो देखें, तो गाइस सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब डॉगी स्टार।